नमस्कार सोला जानेवारी भारत के पंप्रधान मोदी जी ने स्टार्टअप डे घोषित बहुत कम समय में हम यूनिकॉन्स की टॉप थ्री स्टार्टअप इकोसिस्टम में से एक बने हैं आज अपन एक अतिशय उमद्या स्टार्टअप इंडस्ट्रियलिस्ट स्टार्टअप उद्योजक भेटने सालो मैं अपने परिचय दादावीचे स्टार्टअप उद्योजक ते व त्यांच्या चार मित्रांनी बेबी क्लाऊड नावाचं अत्यंत आकर्षक असं स्टार्टअप उद्योग उभा करण्याचं नुसतं ठरवलं नाही तर प्रत्यक्षात उभा पण केला ते एन आय टी वरंगलमधून सिव्हिल इंजिनियर झालेले आहेत त्यांच्याबरोबर त्यांचे चार पार्टनर आहेत ते सुद्धा आय आय एम चांगल्या चांगल्या कॉलेजमधून उच्च विद्या विभूषित आहेत आणि त्यांनी अत्यंत नॉवेल आणि समाज उपयोगी अशी आयडिया घेऊन एक सुंदर स्टार्टअप इंडस्ट्री उभी केली आहे आणि लवकरच ती एक मोठा वटवृक्ष झाल्याशिवाय राहणार नाही तर आता आपण त्यांच्याशी गप्पा मारू काही गप्पा हिंदीत होतील काही मराठीत आणि काही थोड्याशा इंग्रजीमध्ये तानंदी आप बिलकुल आप जैसे कम्फर्टेबल होतं बघता की आपने हे स्टार्टअप इंडस्ट्री करण्याचा सोचा कैसे। तो मतलब स्टार्ट मेरा कॉलेज से जो था मेरा पहला स्टार्टअप था स्मार्ट स्पीक जहाँ पे मैं लैंग्वेजेस वगैरह सिखाता था स्टूडेंट्स को क्योंकि इंटरव्यू के टाइम पर उनको बहुत सारी बोलने से रिलेटेड प्रॉब्लम होती थी तो जितने जो भी स्टार्टअप्स के आइडिया आए हैं वो मुझे प्रॉब्लम्स को देख के ही आए हैं उसके पहले मेरा स्टार्टअप था वर्कर हफ जहाँ पर मैं लेबरर्स को जॉब दिलाता था कोविड के टाइम पे और ये तीसरा स्टार्टअप जो वेबी क्लाउड है ये एन नेशनल एजुकेशन पॉलिसी से रिलेटेड है जब टू में आया तो ये, ये उससे इंस्पायर यहाँ पे हमने ये प्रॉब्लम सॉल्व करने को सोचा अतिशय महत्व महत्वा एक मुद्दा आनंद मिश्रा ने संगित कि लोग प्रॉब्लम सॉल्व करने कल्पना लोगों के अलग अलग प्रॉब्लम्स छोड़ने के लिए छूटने के लिए उनको जिंदगी आसान होने के लिए जो भी कुछ हम करना चाहते हैं उसे स्टार्टअप इंडस्ट्री कहा जा सकता है खरोखर है कि आप जीवना मधे विशेषतः ग्रामीण भाग श खूप छोटे छोटे प्रश्न असतात की जे सुटले पाहिजे वाटतात कधी फळं काढायचे प्रश्न असतात कधी वेचणीचे प्रश्न असतात कधी पाणी देण्याचे प्रश्न असतात कधी रस्ता वाहून गेल्यानंतर ट्रान्सपोर्टचा प्रश्न असतो ह्या सगळ्या गोष्टीवर त्याच्यापासून ते, ते प्रत्येकाच्या जीवनात आरोग्य शिक्षण संस्कार हे सगळ्या विषयामध्ये काही ना काही करण्याची गरज असते आपल्याला मनात वाटतं की हे आपण केलं पाहिजे पण आपण विसरून जातो आता विसरायचं नाही आनंद विश्रांना डोळ्यासमोर ठेवायचं आणि अशी एक छोटी स्टार्टअप इंडस्ट्री सुरू करायची

जो प्राइवेट टीचर्स हैं उनको ट्रेन करेंगी अबाउट नया एजुकेशन सिस्टम जो है हमारा और उसमें कैसे बच्चे से इंटरेक्ट करना है बट जब हम रिसर्च किए हमको पता चला कि जो बच्चों का डेवलपमेंट है वो स्कूल में आने से बहुत पहले स्टार्ट हो जाता है जीरो से स्टार्ट हो जाता है तो हमको लगा कि ये चीज बहुत जरूरी है सोसाइटी के लिए एड्रेस होना बहुत जरूरी है क्योंकि तीन साल में इनका बहुत सारा डेवलपमेंट हो चुका होता है और ये चीज पेरेंट्स को बताना बहुत जरूरी है कि उनका देखभाल कैसे करें स्टार्टिंग का देखभाल बहुत जरूरी क्यों है अगर आप आपले बच्चे का छे साल तक देखभाल करते आनंदी पुन्हा एक सांगितला की खरं म्हणजे त्यांनी सुरुवात चांगले शिक्षक करावे म्हणून सुरुवात केली होती पण लक्षात असलं की जेव्हा सहा वर्षाचा मुलगा शाळेत जातो तोपर्यंत त्याची पंच्याण्णव टक्के मेंदू विकसित झालेला असतो आणि आईच्या पोटात असल्यापासून ते पहिल्या सहा वर्षात जर त्याची नीट काळजी घेतली तर शाळेत तो कशाही पद्धतीने चांगलं शिकू शकतो म्हणून शिशु वयात शून्य के सहा वो मुलींस कशा पद्धति आईनी कुटुंबा डॉक्टरी लक्ष दे हाथ तो अच्छी सुंदर बेबी क्लाउड नवाचा तो स्टार्टअप इंडस्ट्री तिने के खूब चांगली कल्पना है कि स्कूल में जाने के पहले आप बच्चे को एकदम फिट और मजबूत करना चाहते हैं कि वो स्कूल में आराम से नंबर वन ही बनते जाए और ये बहुत सारी जगह पे मराठवाड़े में पर्टिकुलरली लोग गलती करके बैठते हैं आपल्या मराठवाड्यामध्ये शेत कमजोर शेत कामगार ग्रामीण भागामध्ये काम करणाऱ्या महिला प्रचंड संख्येने त्यांची संख्या पन्नास लाखापेक्षा जास्त आहे मी निश्चितपणे सांगतो आणि ह्यांच्या पोटी असलेली मुलं पहिल्या सहा वर्षामध्ये कधी आईच्या कडेवर कधी आजूबाजूला रांगत तोडणी कामगारांच्या महिलांची मुलं तर अक्षरशः त्या पाचटावर झोपलेली असतात आणि त्यांची म्हणावी ती काळजी घेतली जा दा, घेतली जात नसावी जर ती का नहीं तो ते मेन्दू विकसित होना नहीं मत विकसित नहीं खूब व्यक्ति हो लक्षा घर प्रत्येक आईला लदत करना एक सुंदर सॉफ्टवेयर डेवलप नाव है बेबी क्लाउड यस, यस। तुम तो, बेबी क्लाउड विषय महिला संगा में। तो बेबी क्लाउड हम क्या करते हैं कि कंटिन्युअस असेस करते हैं बच्चे का डेवलपमेंट और उसके हिसाब से हम बताते हैं पेरेंट्स को कि आपको क्या करना चाहिए ताकि उसका ब्रेन डेवलपमेंट हो जैसे मैं एक एग्जाम्पल लूंगा कि अगर मान लो बच्चा तीन महीने का है तीन महीने का बच्चा बहुत छोटा होता है वेट और आ, अगर हमको उसको मोटिवेट करना है उसको उसका फिजिकल डेवलपमेंट इंप्रूव करना मतलब जो मशल्स स्ट्रेंथ है ये सब इंप्रूव करना है तो हम क्या करते हैं कि उसको रिकमेंड करते हैं कि आप डिफरेंट कलर के बलून लाके उसके आसपास रखो तो अगर आप ऐसा करते हैं तो वो बच्चा क्यूरियासिटी बस उसमें मारना चालू करता हाथ पैर से तो उसका डेवलपमेंट जो छह महीने होने वाला है तो वो थोड़ा फास्ट हो जाता है जल्दी हो जाता है क्योंकि हम उसमें कपैसिटी ला रहे हैं ऐसे करके ब्रेन डेवलपमेंट की एक्टिविटीज बताते हैं कि आप अगर ज्यादा ज्यादा उसको एक्टिविटीज में इन्वॉल्व करेंगे तो वो ज्यादा अपना ब्रेन यूज करेगा और जितना ज्यादा ब्रेन यूज करेगा तो एक कॉन्सेप्ट होता है उसमें न्यूरल सर्किट्स का ब्रेन में तो ये जो न्यूरल सर्किट्स रहते हैं ये लाइफ लॉन्ग यूज आते हैं और ये न्यूरल सर्किट्स हमारे एकदम स्टार्टिंग में ही बन जाते हैं बचपन में ही बन जाते हैं मतलब जब बच्चा बहुत छोटा रहता है और उसी टाइम पे फॉर्म हो जाते हैं तो ये न्यूरल न्यूरल सर्किट्स रहते हैं ये आप जितना ज्यादा एक्टिविटीज करोगे उतना स्ट्रॉन्ग न्यूरल सर्किट रहते हैं इसका एक एग्जाम्पल लूंगा मैं कि अगर मैं उससे पूछा जाए कि टेन इंटू टेन तो बहुत इजीली बता सकता हूं क्योंकि इस एक्टिविटी को बार बार किया गया है सौ बार किया गया है लेकिन अगर किसी से बोलो फोर्टी वन इंटू फोर्टी वन नहीं बता पाएगा वो तो उसका सिंपल से रीजन है कि वो एक्टिविटी एक बार भी नहीं हुआ है तो टेन इंटू टेन का जो न्यूरल सर्किट है वो बहुत स्ट्रांग हो चुका है बट फोर्टी वन इंटू फोर्टी वन का नहीं हुआ है तो ये एक बहुत सिंपल से एग्जाम्पल है जिसमें हम समझ सकते हैं कि न्यूरल सर्किट कितने इंपॉर्टेंट होते हैं बच्चे बहुत छोटे रहते हैं मुझे बहुत अच्छा लगा आपने पर मैं आनंद जी तुम्हारा एक विनंती कराई है कि तुम्हें हा जो क्लास डॉ समय है तो शहर सुखो वस्तु जिनका पर कैपेट इनकम 10, 15, पच्चीस हजार रुपए सैलरी है वो अपने बच्चों के लिए अलग अलग कलर के बलून्स ला सकता है बॉल्स ला सकता है मैं जो माताएं देख रहा हूं वो देहाती माताएं देख रहा हूँ झोपड़पट्टी वाली माताएं देख रहा हूं आप उनके लिए कुछ कर सकते हैं कि उनके लिए जैसे हरे पत्ते हैं यस या समझो अलग अलग फल है छोटे छोटे जो गया तो, तो मिलते जैसे बेर है और कुछ है तो ये ऐसी कुछ नेचुरल चीजें जो है वो बच्चों के सामने ला के उसको कैसे और बच्चों को डेवलप किया जाए इस बारे में आप कुछ करना चाहेंगे तो हमने जो एक्टिविटीज बनाए वो यही ध्यान में रख के बनाया कि जो आप घरेलू आइटम्स हैं उन्हीं का यूज करके ज्यादा ज्यादा एक्टिविटीज हो बट बहुत बार क्या होता है कि बहुत सारी एक्टिविटीज नहीं पॉसिबल होती ऐसा बनाना तो हमने ऐसा एक अभी यही सिस्टम पे काम कर रहे हैं जिसमें आप सिंपली एक फोटो खींचेंगे किसी भी ऑब्जेक्ट का और वो बता देगा कि इससे आप कौन सी एक्टिविटी कर सकते हैं किस टाइप के डेवलपमेंट के लिए तो ये हमारे मतलब हमारा विजन यही है कि आपके पास अगर वे भी आइटम है उससे आप एक अच्छी एक्टिविटी कर सके अपने बच्चे के लिए तो थोड़क मधे आनंद जी ने अपने लहा शून्य तीन महीनिया मुलांपस प्रत्येक तीन महीना सहा महीना नौ महीने बारह महीने प्रत्येक क्वार्टरला मुला डेवलपमेंट होता शारीरिक दृष्टिया तो कई करू सको बौद्धिक दृष्टिया तो क्या करू शको मेंदू विकसित होने के दृष्टिकोण का पाजे वैक्सीनेशन एंड मेडिसिन स्वूप सलाह देता था Yes तो बहुत बार मतलब पेरेंट्स को पता नहीं रहता कि कौन सा वैक्सीन लेना जनरली उनको दिखना पड़ता है पेडेटिशियंस को विजिट करना पड़ता है बट उसमें और भी जैसे वैक्सीन का जो प्राइस ही रहता है वो काफी अच्छा खासा रहता है तो हम लोग क्या करते तो हैं पूरा एक इन्फॉर्मेशन देते हैं कि इसको ट्रैक करो आपको कौन सा वैक्सीनेशन कब लेना है आप जाओ वैक्सीनेशन ना उसके लिए रिमाइंडर देते हैं नोटिफिकेशन भेजते हैं तो ये सब चीजें हम करते हैं मतलब इन्फॉर्मेशन से लेके नोटिफिकेशन तक कष्टक जनते अत्यंत तो महत्वाचे काम है, है आई अपने रोजमरान खूब काम घर काम बाहर काम एखाद वैक्सीनेशन का तिरा विसर पड़ो वे तिने दयाव नहीं हेच् नोंद रहा हाथी बेबी क्लाउड हाथ स्टार्टअप विशेष व्यवस्था के लिए मैं सी जाती जाबी क्लाउडे अपन कित वैक्सीन साधारण पहले पांच सहा वर्षिटी यस तो हमने जो वैक्सीन मतलब बनाया है उसका पूरा लिस्ट अगर आप देखेंगे तो लगभग सेवेन्टीन के आसपास है तो पहले साल में थोड़ा ज्यादा वैक्सीन देनी पड़ते हैं बट जैसे जैसे एज बढ़ता है वैसे नंबर ऑफ वैक्सीन जो होते हैं वो कम हो जाते हैं सत्रह वैक्सीन अपने मुला विस्तरना नहीं जी की काजी पूछकर का, निश्चितपने मरावाड़ा प्रत्येक पालक पालन ये नंबर बहुत श्योर नहीं है ये नंबर फ्लक्चुएट करता है वाइज की हर स्टेट में अलग अलग रहता है हे राजनुसारिस्थिति थोड़ा फार बदल हो निश्चितपने का अपने दी रह हा गोष्टी इंडस्ट्री लहान मुला सगि तुम्हें देना प्रयत्न करता है वेगेगे एक्टिविटी करता है तो खूब एक्टिविटी जैसी महिला निश्चित वीडियो तुम्हारा वेग् पद्धति मिले अधिक अधिक एक्टिविटी हा स्टार्टअप उद्योग चालतो कसा तुम्हारा पैसे कहीं दिल स्टार्टअप उद्योग घर पैसे टाकला तो कितने दिवस चल रहा होते बंद नहीं होते यस तो जो स्टार्टअप रहता है वो दो चीजों पे काम करता है एक होता है स्केल पे और दूसरा होता है कि आप दो टाइप का स्टार्टअप बना सकते हैं एक छोटा स्टार्टअप जिसमें आप पहले दिन से ही प्रॉफिट बनाना चालू कर देते जिसमें जैसा एक छोटा बिजनेस हो गया बट जो स्टार्टअप स्केल में काम करते हैं जहां पर हम दस लाख लोगों के कनेक्ट करने की बात कर रहे हैं वहां पे अगर हम एक रुपए दिन का कमा रहे हैं तो ये एक बड़ा डिफरेंस क्रिएट कर देता है तो हम अभी काम कर रहे हैं कि एक स्केल वाला स्टार्टअप बने क्योंकि हमारा जो तो अगला प्लान है वो सिर्फ इंडिया ही नहीं है हम यूएसए में अगले ने, नेक्स्ट थ्री मंथ में यूएसए यूके यूरोप इन सब जगह पे लॉन्च करने वाले स्टार्टअप को तो आप अगर आपको ऑब्जेक्टिव है कि मतलब स्टार्टिंग से पैसे मिले तो आप छोटे एक छोटा आइडिया सोच सकते हैं और उसी जगह पे इंप्लीमेंट करके आप अपने लोकल में इंप्लीमेंट करके देख सकते हैं कि उससे प्रॉफिट निकल रहा है कि नहीं उसमें आपको टाइम थोड़ा ज्यादा लगेगा अतिशय चांगला चनंदी ने मुद्दा संगित कि स्टार्टअप इंडस्ट्री लगे पैलिया दिशापसन प्रॉफिट मिलना उद्योग नहीं है तुम्हारा स्टार्टअप इंडस्ट्री ही तुम्ह कल्पना जर खूब चांगली तुम्हारा जगभर पहुँचाएला वाव है तो स्वतः आता यूरोप अमेरिका सग्या आइडिया घूम जाता है तक सगनी ये स्टार्टअप इंडस्ट्री करता सगत महत्वा मुद्दा जो सो तो मेजे पैला दिवसापस प्रॉफिट से काम नका करू तो लोक प्रश्न सोड़ने से काम करा और एकटी काम न करता टीम मनु भरपूर लोग तुम जास्त जास्त लोकपर्य तो पा एकदा तुम्हारी कल्पना लोकान आवली कि लोकसला खूब पूड़ो जो करेक्ट तो अभी आपका कैपिटल कितना है इसमें आज तक अभी तक हमने इन्वेस्ट किया अराउंड टू करोड़ तो इस दो करोड़ में हमने मार्केटिंग किया जिसमें लगभग ढाई लाख लोगों तक हमने पहुंचाया ढाई लाख लोगों ने ऐप डाउनलोड किया पचास हजार लोगों ने रजिस्टर किया इसमें हमने पूरा अपना ऐप बनाया वेबसाइट बनाया है टीम बनाया है इनकी सैलरीज दी है तो इन सब में हमने इन्वेस्ट किया लगभग पन्ना हजार लोग तो रजिस्ट्रेशन है अड़ीस लाख लोकान पर पहुंचले है स्वत डेवलप के लिए स्वतः जी वेबसाइट है किमान चालीस पन्ना लोग स्टाफ करता चार पार्टनर पैके एक आई आई एम कलकत्ता हूँ पास हे स्वतः लोन झालेले yes. तुमच्या काब्रा मॅडमचं क्वालिफिकेशन काय जीएनसी से कम्प्युटर सायन्स इंजिनियर जे मध्ये आपल्या संभाजीनगरच्याच कॉम्प्युटर सायन्स आहे आणि चौथे पार्टनर कॉलेज एन आय टी वरंगल से पासआउट एन आय टी पासून एन आय टी वरंगल हे भारतातलं वन ऑफ द टॉप मोस्ट टेक्निकल एज्युकेशन इन्स्टिट्यूट आहे जे आय आय टीच्या दर्जाची तिथून झाल्यानंतर सुद्धा सामाजिक येतून त्यांना कुठेही पाच पन्नास लाख रुपये महिन्याची नोकरी आरामात मिळाली असती पण स्वतः काही समाजासाठी करावं म्हणून ह्या उद्देशाने

हजार फॉलोअर्स पहुंचने में बहुत टाइम लग जाते हैं बट हमने लास्ट चार महीने में ही दो लाख फॉलोअर्स गेन कर दिए तो हमको जो मतलब इस चीज की जो डिमांड है हमको लग रहा है कि इसमें बहुत एक्सपोनेंशियल ग्रोथ है और हम ट्राई कर रहे हैं कि मतलब इस फाइनेंशियल टू थाउजेंड में ही हम प्रॉफिटेबिलिटी भी पहुंचे अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट करें क्योंकि रेवेन्यू जनरेट हम करना हमने स्टार्ट कर दिया हमने टेस्ट कर दिया कि लोग इसके लिए पे करने के लिए रेडी है स्पेशली जो वर्किंग पेरेंट्स हैं अतिशय चंगला आनंदा गोष्ट है कि रेवेन्यू जनरेशन मॉडल म्हणजे पैसे कमवायला तरी आता सुरुवात केलेली आहे आणि फक्त चार महिन्याच्या कालावधीत दोन लाख इंस्टाग्राम फॉलोअर त्यांचे झाले मी तुम्हाला एक सांगतो आनंदजी हर माता को लगता है की आपला बेटा दुनिया में सबसे बेस्ट हो yes. और हर पिता को भी लगता yes. है की अपने बेटे के लिए जो भी मैं कर सकूं करू hmm. वहां कुछ कम न रखो yes. आदमी जीताय आपल्या बेटो केली बेटी लिए मला असं वाटतं की तुमच्या ह्या कल्पनेला स्काय इज द लिमिट तुम्ही किती मोठे होऊ शकता पण त्याच्यामध्ये अधिकाधिक इनपुट दिलं पाहिजे जास्तीत जास्त लोकांना त्याच्यामध्ये सहभाग दिला पाहिजे आणि सर्व क्षेत्रातल्या महिलांना ते आपलं वाटलं पाहिजे मग माझी तुम्हाला विनंती आहे की तुमच्या ह्या बेबी क्लाउड सिस्टीममध्ये तुम्ही ग्रामीण भागातल्या माता ग्रामीण भागातल्या ह्या क्षेत्रात काम करणाऱ्या अंगणवाडी सेविका ग्रामीण भागामध्ये वेगवेगळ्या ठिकाणी जाणाऱ्या नर्सेस आणि तिथं सोशली काम करणाऱ्या ऍक्टिव्ह महिला यांना तुमच्या बेबी क्लाउडशी रात का यस yes, तो आ, अभी हमने रिसेंटली औरंगाबाद में एक एजुकेशन डिपार्टमेंट है हमने बात किया था जहां पे हमने बात किया था कि कैसे हम रूरल एरियाज में पहुंच सकते हैं क्योंकि इंडिया में अगर रेवोल्यूशन लाना है तो रूरल एरिया सिक्सटी परसेंट लोग रूरल एरियाज में ही रहते हैं तो आ, उन्होंने हमको से किया कि हम आंगनबाड़ी के थ्रू जा सकते हैं अगर हम आंगनबाड़ी आजकल आंगनबाड़ी के पास रहता है मोबाइल फोन वगैरह तो क्योंकि वो लोग वो लोग कनेक्टेड रहते हैं वहाँ के मदर्स से तो हम लोग ट्राई कर रहे हैं कि जो हमारा एज्युकेशन सिस्टम हम एकदम बॉटम ऑफ दोन राहायची गरज नाही मी तुम्हाला सांगतो कारण ह्या गोष्टीचं पोटेन्शियल एवढं मोठं आहे की सरकार तुमच्या मागे तुम्ही सरकारच्या मागे द्यायची गरज नाही आणि दुसरा विषय असा आहे की अंगणवाडी सेविका हे आता खूप चांगलं काम करतात त्यांच्यापर्यंत तुम्ही पोहोचतात पण आज प्रत्येक घरामध्ये निश्चितपणे मोबाईल पोहोचलेला आहे आणि प्रत्येक घरामध्ये पोहोचलेला आहे खेड्यात पण पोहोचलेला आहे कनेक्टिव्हिटी आपल्या देशामध्ये त्या मुलांनी खूप चांगली आहे आणि या मोबाईल कनेक्टीच्या माध्यमातून तुम्ही तुमचं कॉल सेंटर एस्टॅब्लिश केलं आणि लोकांचं म्हणणं ऐकून घेतलं आणि त्याला जर प्रॉपरली रिस्पॉन्स दिला तर तुमचा हा सध्या असलेला पन्नास हजार रजिस्ट्रेशनचा आकडा पन्नास लाखापर्यंत जायला वर्ष दोन वर्षाचाच कालावधी लागेल त्यापेक्षा जास्त जाणार नाही स्टार्टअप इंडस्ट्रीची सगळ्यात मोठी मजा अशी आहे की पन्नास हजार लोकांनी कन्सल्टन्सी फीस शंभर देण्याच्याऐवजी पन्नास लाख रुपये होतात तर पन्नास लाख लोकांनी एक रुपयातच कन्सल्टन्सी दिली तरी पन्नास लाख रुपये होते yes. आणि म्हणून स्टार्टअप इंडस्ट्रीचं महत्व आहे म्हणून भारताचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदींनी स्टार्टअप इंडस्ट्रीला बढावा देण्यासाठी स्पेशल धोरण आखलं सरकारही मदत करत आहे वेगवेगळ्या संस्था मदत करतायत त्यांना पण बरेच पैसे मिळालेत आपण ते त्यांच्याकडे जाणून घेऊ आणि तुमच्या अशा संकल्पना हवेत सोडून देऊ नका मनातल्या मनात झुरू नका आपण स्टार्टअप इंडस्ट्रीचा प्रामाणिक प्रयत्न सुरू करा आणि एकट्याने नाही तर टीम म्हणून करा अपने लोग ले तो आ, अभी तो स्टार्टअप इको में गवर्नमेंट ने बहुत सारे मतलब उन्होंने प्रोग्राम्स लॉन्च किए हैं तो अगर आप मान लो आपका एग्रीकल्चर में है स्टार्टअप तो उसके लिए तो इतने सारे फंड्स रहते हैं जैसे मैजिक में भी लगभग दो करोड़ का सीट फंड मिला है कुछ स्टार्टअप्स हैं तो ये जो हमारा है ये थोड़ा सा ई कॉमर्स है और एजुकेशन है तो अभी इसमें हमको बहुत ज्यादा सपोर्ट तो नहीं मिला गवर्नमेंट की साइड से बट आ, कुछ टाटा टेक्नोलॉजी का फंड मिला, मिला तो, एजुकेशन वाले बट तो गवर्नमेंट जैसे कुछ कुछ सेक्टर्स में बहुत करती है डिफेंस वाले सेक्टर्स हो गए एग्रीकल्चर वाले सेक्टर्स हो गए तो इसमें इनका अच्छा खासा आपको सपोर्ट मिल सकता है अपने लिए आप मराठवा ग्रामीण आरोग्य विषया मे सब अपने का साठ टके ग्रामीण लोकसंख्या आहे पण शहरामध्ये सुद्धा झोपडपट्ट्यांमध्ये आणि ग्रामीण भागातून आलेले लोकसंख्येचं प्रमाण हे उरलेल्या पैकी तीस टक्के म्हणजे खरा शहरी जर हे कधी ग्रामीण भाग बघितलाच नाही ह्याचा फक्त दहा टक्के आहे नव्वद टक्के आपल्याकडचं पॉप्युलेशन लोकसंख्या ही ग्रामीण भाग आणि ग्रामीण भागाची निगडीत आहे त्यामुळं ह्या सर्व लोकांना अशा स्टार्टअपचा खूप मोठा फायदा होईल आणि जे आज आपण खूप खूप चांगला बोललात हा पहिला भाग आहे दुसऱ्या भागामध्ये आपण आपल्या पार्टनर बरोबर येऊ आणि त्या सामान्य सगळ्या ऍक्टिव्हिटी बघायला हे करू खूप खूप धन्यवाद आपल्या ऑफिशियल युट्यूब चॅनल फेसबुक पेज इंस्टाग्राम अकाउंट आणि ट्विटर अकाउंटला फॉलो करा